कि फ्रेंड्स अगर आपको नो साउंड का प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, अगर आपको प्राइम वीडियो में, देन इस प्रॉब्लम को किस तरह से फिक्स कर सकते हैं, देन इसके लिए वीडियो को लास्ट तक आप देख सकते हैं। इसके लिए वीडियो को आप लास्ट तक देखते रहिए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको मेक श्योर करना पड़ेगा कि आपके मोबाइल फ़ोन में साउंड का तो इशू नहीं है। अगर मोबाइल फ़ोन में अगर साउंड का इशू नहीं है तो आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपली मोबाइल के सेटिंग्स को ओपन करना। इससे पहले तो आपको प्ले स्टोर में आना। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको प्राइम वीडियो को सर्च कर लेना होगा। देन प्राइम वीडियो को आपको सर्च करना है और देन इस प्राइम वीडियो को सर्च करने के बाद आपको सिंपली कुछ भी नहीं करना है। अपने को सिंपली प्राइम वीडियो को सिंपली आपको प्राइम वीडियो एप्लीकेशंस को आपको अपडेट कर देना। मेरे में नेट कनेक्शंस की वजह से ये प्रॉब्लम आ रहा है। देन आप ध्यान से इसे अपडेट कर लीजिएगा। उसके बाद मोबाइल सेटिंग्स को ओपन करना है और ऐप मैनेजर या एप्लीकेशंस मैनेजर में चले आना है। मेरे केस में मोड सेटिंग्स में आपको देखने को मिल जाएगा, आप अपने अनुसार देख लीजिएगा। देन आपको सिंपली कुछ भी नहीं करना है, ऐप मैनेजर सेटिंग्स में आना है। देन उसके बाद आपको सिंपली चले आना है, प्राइम वीडियो को इसमें फाइंड आउट कर लेना। और देन मैं इस प्राइम वीडियो को फाइंड आउट कर चुका हूँ। देन इस प्राइम वीडियो पर क्लिक कर लेना और देन इसे फर्स्ट ऑफ ऑल तो फर्स्ट स्टॉप कर देना आपको। देन उसके बाद आपको परमिशंस में जाने के बाद सारे परमिशंस को अलाउ कर देना है। वैसे परमिशन से रिलेटेड कोई भी इशू नहीं आ सकता है, लेकिन मैं तब पर भी कहूँगा जो भी परमिशंस मांग रहा है रिक्वायर अलाउ कर दीजिएगा। उसके बाद आपको सिंपली क्लियर कैचे करना और क्लियर कैचे करने के बाद एप्लीकेशंस को एक बार मिनिमाइज कर देना है। एप्लीकेशंस को मिनिमाइज करने के बाद आपको सिंपली मेक श्योर करना है कि आपका साउंड का वॉल्यूम अप पर हो, मतलब पूरा ये जो मीडिया का बटन है उसे अप कर लीजिएगा, मैक्सिमम बढ़ो। उसके बाद आपको सिंपली फ़ोन को पावर बटन को प्रेस कर लेना है और प्रेस करके फ़ोन को रीस्टार्ट कर देना है, रिबूट कर देना है। रिबूट करने के बाद आपको सिंपली उसके बाद अगर आप यूज में लाएंगे तो इशू नो साउंड का प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलेगा। अगर दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव के साथ नॉलेजेबल लग रहा है, मेक श्योर कीजिएगा इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।